अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू दी अनदर पार्ट। सेकंड पार्ट में खुशामदीद करते हैं आपका। फर्स्ट पार्ट लंबा हो रहा था, मैंने सोचा भाई कम्बिनेशन कर लेते हैं, मतलब पार्ट सेपरेट कर लेते हैं। तो फर्स्ट पार्ट आप लोग देख के आ चुके हैं, सेकंड पार्ट वहीं से स्टार्ट किया जाता है। अगर जिसने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा, पहले जाके फर्स्ट पार्ट देखें, फिर सेकंड पार्ट में एंट्री करें। इस्तेमाल करो, कैसे कर लें आप इस्तेमाल। उनका पानी गर्म नहीं आ रहा, मैंने क्या हमारे रूम में आ जाए लोग। अच्छा चलो, बड़ी मेहरबानी, बड़ी मेहरबानी। फिर साबुन मिलते रहते हैं तो जीप हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे। अब इतना उनको देखो, बस पिक्चर ही बनाए जा रहे हैं। चश्मा अच्छा लग रहा है नहीं वाला, क्या उनको नहीं देंगे वापस चश्मा। और क्या, तो हम इसलिए आगे नहीं जा रहे। पत्थर उठा के ना इनके सर में मारो। शायद होटल की तरफ जा रहे हैं या फिर हम शायद फोकस के, क्योंकि मैंने सोचा जब इन एरियाज में इंसान आता है। और ये जो भाई है ना, ये 4 के 4 भाई कराची से आए हुए हैं, बहुत लंबा सफ़र करके आए हुए हैं। और चलते हैं इनके पास और एक एक एक्सपीरियंस लेते हैं कि किस तरह था, आगे जाएँ या ना जाएँ। भैया आगे जाएँ या ना जाएँ? आगे नहीं जाना चाहिए, वो कह रहे हैं खतरे आगे। हाँ, खतरा बहुत है तो फिर यही बेहतर है। और क्या वो कह रहे हैं पैसे बचाओ ना जाओगे। आप क्या कहते हो, आगे जाना चाहिए? खतरा है आगे, लैंड स्लाइडिंग हो रही, जाना चाहिए। ये भी सही है। भाई कराची से आए हैं भाई, इसलिए कह रहे हैं कि आगे जाना चाहिए। चलो ये बताने आया था हम लोगों को, हम लोग वहाँ जाएं, क्योंकि कोई रास्ता भी नहीं हुआ, मेन बहुत पड़ा है आगे। तो क्या ज़्यादा मजदूरी ले लेंगे वो 200-300, उनका डीजल जला ही नहीं है, उनको भी चले आओ। हाँ तू क्या कहता है, घर चलें? आप क्या कहते हैं अली भाई, घर जाना चाहिए? शारजा नहीं जाना चाहिए आगे? तो भाई हम लोगों ने यही सोचा कि अब हम लोगों को घर ही जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया सिचुएशन जिस तरह की चल रही है, उस तरह में हम सबको अपने अपने ठिकानों पे पहुँच जाना चाहिए। और बहुत ज़्यादा ठंड है यार, बहुत ज़्यादा ठंड है, लेकिन यहाँ का मौसम बहुत मज़ेदार है। और आप लोगों ने बताना है कि चश्मा कैसा लग रहा है आपके भाई के ऊपर। छोटा सा एक प्रैंक करते हैं, ये उठाता हूँ यहाँ से, कोई निकला आशिर अली के साथ कह रहे ब्लास्ट करना पड़ेगा। ओए सॉरी, 50 बार बोल रहे हैं, पढ़ने निकले वाले। कोई मसला नहीं, बस नहीं मुझे नहीं कसम से मुझे लगेगी यार मेरे पाँव पे। अब तू बचेगा। अच्छा बस अब मेरे में और हिम्मत नहीं है, मैं भाई मार नहीं सकता। भैया यार सॉरी यार, एकदम फिर लगी आपको। यार निशाना अली पे पक कर रहा था और लग भाई को गई पड़े, तो बस चलते हैं। और बड़े एहतियात से जाना पड़ेगा मुझे जीप तक। तो चलते हैं भाई, फिर मिलते हैं आपको होटल पहुंच के, फिर आपको दिखाते हैं कि आगे का हमारा क्या प्लान है। मगर ये प्लान किल और शारदा का प्लान हमारा हो चुका है कैंसिल। हमने तो हो रहा है हल्ला गुल्ला और गाने वाने लगे हुए, शुगर हो रहे हैं। और ये सब लोग जाके जीप में बैठ गए, मौसम को एंजॉय नहीं कर रहे। यार आओ तो एंजॉय करो, आगे नहीं जा रहे तो हम लोगों को यहाँ एंजॉय करना चाहिए यार। और बस मैं जा रहा हूँ आगे की तरफ और देखते हैं, यहाँ पे सारा शुगर में लगा है। हाँ भाई लोग एंजॉय कर रहे हो, एंजॉय हो रहा है बहुत ज़्यादा जी। चलते हैं भाई आगे और भाई चल रहे हैं आगे और देखते हैं। ये गाने वाले लगे हुए, यहाँ तो कॉपीराइट ना देना यूट्यूब वाले, कुछ शर्म कर लो यार। बना रहे हैं और ये व्यू सारा देखें। मैं गया था वहाँ पर देखने के लिए कि वहाँ भाई डांस वांस हो रहा होगा, लेकिन वहाँ डांस वांस कुछ नहीं हो रहा था। वहाँ पे पत्थर उठा रहे थे क्योंकि आगे जीप रुकी हुई थी और वो लोग अभी रास्ता खोलने के लिए खड़े हैं। क्या पता हम लोग आगे चले जाएं, लेकिन हम लोग ये सोच रहे हैं कि हम लोग आगे रिस्क ना लें, क्योंकि आगे मज़ीद ऐसे मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है हमें, इसलिए। और आप लोग देखें कितने एहतियात से चल रहा हूँ, बिल्कुल ना कि भाई कहीं गिर विर ना जाऊँ। मैं अपने ट्रैवल एजेंट से पूछता हूँ कि भाई क्या करना है, अब क्या प्लान है, क्या प्लान नहीं है, और देखते हैं कि क्या प्लान है। वो तो कॉल पे लगे हुए हैं। ये पूरा व्यू तो भाई चलता हूँ मैं भी बस अब जीप की तरफ, जीप में जाके रेस्ट करता हूँ। बहुत हो गई व्लॉगिंग। और अच्छा बताएं
अब हम होस्ट वहाँ जा रहे हैं या फिर अब हम आगे जा रहे हैं? मशीन ये है, वो गाड़ी वो मशीन उधर आगी हुई है, ठीक है, यहाँ से रास्ता खोलेंगे। ठीक है। सही, हम मशीन पे उधर जाते हैं वहाँ तक। आगे हाँ आगे तक जाते हैं, अच्छा, किल पे या शादा? देखते हैं अगर गेल तक पहुँच सके तो गेल जाएंगे। अच्छा, और शारदा के जाएंगे। आगे मजीद खतरा तो नहीं है, नुकसान ऐसा रिस्क नहीं, उठाना है? वो ये लैंड स्लाइडिंग रास्ता होगी। खोलेगी। नहीं आगे भी लैंड स्लाइडिंग ना हो नहीं, ना? आगे नहीं है स्लाइडिंग वगैरह। पक्की बात है, कोई खतरा तो नहीं है? देख लो, जिंदगी बहुत प्यारी है भाई हमें, समझ रहे हो? हमने अभी व्लॉग भी सारे के सारे अपलोड करने हैं, ये ना हो कि आगे खतरा। भाई चलता हूँ बस जीप की तरफ, और अब यही कह रहे हैं कि जा रहे हैं आगे, तो जैसे होगा फिर अपडेट आपको देते हैं। आई हैव अ गुड न्यूज़ फॉर ऑल ऑफ यू, हम लोग जा रहे हैं आगे किल और शारदा पे। अभी मजा आएगा ना भिड़। रास्ता खुल गया, अभी से खुल गया रास्ता खुल गया, खोल दिया। खुशी चेक करो। अब वो कह रहा है कि हम शारदा भी जा रहे हैं, किल भी जा रहे हैं, जैसे जैसे आगे होगा तो क्या कहते हैं वही वो ठीक कर देगा। पार्टी खुश है फिर। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। सो वीवर बदकिस्मती से आगे भी रास्ते ख़राब थे, तो हम लोग वापसी अपने होटल की तरफ जा रहे हैं। A few moments later. मजा आया। तो वेलकम बैक व्यूवर्स, हम लोग अपने होटल में आ चुके हैं और आगे हम लोग नहीं गए क्योंकि हम लोगों ने आगे बहुत ज़्यादा जगहों पे जाना था, घूमना फिरना था, लेकिन लैंड स्लाइडिंग और स्नो फॉलिंग हो रही थी क्योंकि बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता। फिर इसलिए हमने कहा हमें अपनी ज़िंदगी भाई बहुत प्यारी है, व्लॉग भी अपलोड करने हैं, अभी आप लोगों से और भी बातें करनी है और बहुत सी जगह आप लोगों को घुमाना था, लेकिन यार फिर मसला आ गया, इसलिए हम लोग ने कहा रिस्क लेने से बेहतर है हम लोग अपने होटल चले जाते हैं। तो अब आगे और ये लोग अंदर बैठ के क्या कर रहे हैं, देखो ये लोग अंदर बैठ के देख रहे हैं आप, ये अपने गपशप भी कर रहे हैं और ये सामने का व्यू जो हमारे होटल के सामने है। बस हम लोगों ने सोचा हाँ ये जो आप देख रहे हैं पार्ट 2 है, इसको मैं यहीं पर रन कर रहा हूँ और नेक्स्ट व्लॉग में फिर मिलते हैं आप लोगों को। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा और व्लॉग को देखते रहें, लाइक करते रहें, शेयर करते रहें। अल्लाह हाफिज़।